आगे बढ़ा दिया। ये रक्तों का रण क्षेत्र है, जा भाग जा, अन्यथा बेमौत मारा जाएगा। MaaTara साहब, MaaTara साहब, बोरो चादा विला समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना अभी बाकी मेरी कहानी सारी दुनिया को जो सुना मुझे पहचाना। देखो मैं हूं पाँव आ रहा हूं पलट के मैं हूं MaaTara साहब, MaaTara साहब, बोरो चादा विला MaaTara साहब, फ्लावर समझे क्या? फायर है भाई, झुकेगा नहीं। नहीं बनना राम मुझे बस रावण ही रहने दो। सुना MaaTara साहब, बोरो चादा विला DJBM रिमिक्स 7 मई से।